हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में जानेंगे बुलबुल चिड़िया को इंग्लिश में क्या कहते हैं। बुलबुल चिड़िया मीनिंग इन इंग्लिश। बुलबुल बुलबुल को इंग्लिश में नाइटिंगल कहते हैं। नाइटिंगल नाइटिंगल स्पेलिंग NIGHTINGALE नाइटिंगल। ऐसे ही बिना टाइम पास के हिंदी और इंग्लिश शब्दों का मीनिंग जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर शेयर करें।